बड़े खाएगा? दही बड़े खाएगा? आज मिठू दही बड़े खाएगा? आ जाओ इधर। हाँ, आज तुम खाना खाओगे। आज तुम सबसे अलग चीज खाओगे, है ना मिठू? मिठू आज दही बड़े खाएगा। बेटा मेरा आज दही बड़े खाएगा। हाँ मिठू, लो ये लो बेटा, खा लो। हेलो, बेटू मेरा दही बड़े खाएगा। छोड़ना। मिठू कैसा लगा? मिठू को पसंद आया? मिठू को पसंद आया? मिठू को पसंद आया। बहुत तेजी से खा रहा। हाँ, टेस्टी बना है ना मिठू? किसने बनाया? किसने बनाया? चूहा दीदी ने बनाया। किसने बनाया? हाँ, मिठू मेरा दही बड़े खा रहा। टेस्टी टेस्टी। सबको बता दो कैसा बना। मिठू बता दो कैसा बना। टेस्टी टेस्टी बना है। मेरा मिठू चाव से खा रहा है, शौक से। हाँ, है ना? ये लो, खा लो। मसाला इसमें भरा है डिब्बे में। हाँ, दे रहे हैं बेटू। थोड़ा थोड़ा खाओगे ना, अटक जाएगा। अटक जाएगा मेरे बेटू को। सोना को अटक जाएगा। हाँ सोना, ये सोना, सोना ये बता, तुम धोखा देके तो हमको नहीं भागोगे, है ना? नहीं तो एक धोखा देके भाग गया है हमको, और तुम भी भाग जाना। तुम्हारे पर हम नहीं काटेंगे, ठीक है ना? हाँ, और धोखा मत देना। सोना, तुम रोज नई नई डिश खाते हो रोज। हाँ लो, सोना मेरा रोज नया नया डिश खाता है। हाँ, हम खाए या ना खाए, सोना जरूर खाएगा। सोना, ये सोना, तुम अकेले अकेले खा रहे हो, हमें तो पूछ भी नहीं रहे हो कि खाओगी कि नहीं। हाँ बेटा, सोना, ये मिठू, इधर आओ। हाँ आ जाओ। क्या है बेटा? मिठू खाना खा रहा। खा लो खा लो, अच्छे से खा लो, खा लो। हाँ, अब हम